ये रोटी पाउच तो हर किचन में होना चाहिए। ये है एक रोटी इंसुलेशन बैग जो हमारी रोटियों को लंबे समय तक गर्म और सॉफ्ट बनाए रखता है। इसका थर्मल इंसुलेशन डिजाइन हीट को ट्रैप करता है, जिससे रोटियां गर्म और सॉफ्ट बनी रहती है। इसका सिंपल और कलरफुल डिजाइन किचन के कॉर्नर में भी काफी प्यारा लगता है। ये बैग माइक्रोवेव सेफ होने की वजह से इसमें हम रोटी को रीहीट भी कर सकते हैं। इस बैग के साथ एक लुक दिया गया है, जिससे हम इसे इजीली हैंग कर सकते हैं और दिखने में भी क्लासी लुक लगता है। अगर आप भी चाहते हो कि रोटी हमेशा सॉफ्ट और गर्म बनी रहे तो लिंक के लिए कमेंट करके फॉलो कर दीजिए, ताकि लिंक आपको डायरेक्टली डीएम में मिल जाए।